मेरा है, मेरा है, मेरा है, मुझको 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 है, मेरा। और रुको रुको बच्चों, क्या हुआ? कार हमको मिला है, ये कहता है मेरा है। अच्छा, ये बाइक है, आप दोनों आदमी आ रहे थे, ये देखे रास्ता में गिरा हुआ था और किसी का गिर गया होगा और आप लोग चाह रहे हैं लेना, तो एक बाइक है, एक बाइक में दोनों आदमी कैसे लीजिएगा? तो इसके लिए चलिए हम ये बाइक ले लेते हैं, आपको हम दिलाते हैं। चलिए दोनों आदमी को बाइक दिलाते हैं, बहुत सारा है वहाँ, बाइक भी है, कार भी है, जितना लीजिएगा पसंद कर लिए और लीजिए। हम पूरा ले सकते हैं। चलिए देखिए, यहाँ दुकानदार बैठे हुए हैं और बहुत ढेर सारा है, कार है, बाइक है। देखिए दोस्तों, और इसमें से जो भी पसंद करना है आप लोग पसंद कर सकते हैं। ठीक है, पसंद करिए, कौन लीजिएगा? बोलिए बोलिए। गांधी जी वाला। अच्छा, ये ट्रेन लीजिएगा? वाह, वेरी नाइस, ट्रेन तो अच्छा चूज किया आपने, बहुत अच्छा। चलिए, कितना है भैया इसका दाम? कितना इसका प्राइस है? 20 रुपया। 20 रुपया? वाह, ले लीजिए। ठीक है ना? हाँ, चलिए आप क्या लीजिएगा बोलिए। मुझको ये चाहिए। वाह, ये इसका कितना दाम भैया? टॉप है, 50 रुपया दाम है। 50 रुपया? ठीक है, ये ले लीजिए और पसंद करिए दोनों आदमी। और क्या लीजिएगा? बहुत सारा है। ये कार है, वाह वेरी नाइस, ये तो कार है। चलिए हाँ, इसका क्या दाम है? इसका दाम है 50 रुपया। वाह वेरी नाइस, चलिए ये भी ले लीजिए आप। ये एक कार। आपको ये चाहिए? चलिए ये भी ले लीजिए आप। कितना इसका दाम है? 100। ठीक है, आप 100 इसका भी हो गया, उसका 50 हो गया, जोड़ कर रख लीजिएगा, मैं आपको पैसा दे देता हूँ। ठीक है, चलिए दोस्तों, आप दोनों आदमी लिए, इसको चला के इधर थोड़ा दिखाइए, इधर चलाइए दोनों आदमी, अच्छा है कि नहीं, चलाइए। चलिए, वाह वेरी नाइस, चलिए, ओह वेरी नाइस, बहुत अच्छा चल रहा है, ओह बहुत अच्छा। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक नए वीडियो।